أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن الرحيم ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين صلوات گزشتہ ہفتے تو جن حالات کی وجہ سے گفتگو نہ ہو سکی تھی وہ آپ میں سے ہر ایک کے علم میں ہوں گے اس اعتبار سے آج جب گفتگو شروع کی جا رہی ہے تو اس ایک ہفتے کے وقفے نے شاید ان تمام موضوعات کو ذہن سے نکال دیا ہو کہ جن پر اس درس کے آغاز کے بعد گفتگو کرنے کا اعلان بھی ہوا تھا اور کچھ گفتگو شروع بھی ہو گئی تھی اور جب کبھی وقفہ آ جاتا ہے تو ان لوگوں کے لیے ایک مسئلہ ہو جاتا ہے جو باقاعدگی سے آ رہے ہوں لیکن وقفے کی وجہ سے عادت تبدیل ہو جاتی ہے اور دوبارہ پھر عادت قائم کرتے کرتے ایک آدھ ہفتہ اور نکل جاتا ہے اس اعتبار سے آج کی گفتگو بھی کچھ تمہیدی سی گفتگو محسوس ہوگی اور شاید یہ اندازہ نہ ہو کہ مستقلاً باقاعدہ کسی عنوان پہ گفتگو ہو رہی ہے ایک مسئلہ میں اور بیان کر دوں جو اکثر میرے ساتھ پیش آتا رہتا ہے وہ یہ کہ بعض اوقات درس میں شریک ہونے والی کوئی خاص حدیث یا کسی خاص واقعے یا کسی خاص موضوع کو دیکھ یہ خواہش ظاہر کرتے ہیں کہ اس ایک چیز کو ضرور بیان کیا جائے پہلے تو یہ مسئلہ ہوا کرتا تھا کہ فقط موضوع دے دیا جاتا تھا کہ یہ اس علاقے میں اگر مثلا خمس کے مسئلے پر بھی گفتگو ہو جائے تو بہتر ہے یعنی اس کا تعلق منتظمین سے نہیں ہے درس میں کوئی بھی آنے والا لیکن اب خصوصیت سے میرے ساتھ تو یہ مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ باقاعدہ کسی واقعے کا نام لے کر کہتے ہیں کہ یہ واقعہ بھی ہم کو سننا ہے اسے بھی بتا دیا جائے تو ایسی صورت میں ان لوگوں کے لیے کہ جو کثرت کے ساتھ درست میں شریک ہوتے ہیں بعض اوقات مسئلہ ہو جایا کرتا ہے اور مجھے ان کی پریشانی کا بھی احساس ہوتا ہے لیکن جس کی خواہش ہوتی ہے اسے بھی صریحاً انکار نہیں کیا جا سکتا ہو سکتا ہے کہ آج کی حد تک بھی آپ کو یہ محسوس ہو کہ جیسے کسی بات کی تکرار کی جا رہی ہے قرآن کریم کی جس آیہ مبارکہ کو میں نے اس وقت تلاوت کیا یہ ہمارے دار التبلیغ کے اس سال کے دوسرے درس میں بھی تلاوت کی گئی تھی اور اسی کی مناسبت سے میں نے یہ عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ چند مسلسل درس ایسے ہوں گے کہ جس میں ہمارا عنوان ہی یہ ہوگا کہ شیطان مومن کو کیسے بہکاتا ہے یہ وہ عنوان ہے کہ جس پر مختلف انداز سے گفتگو ہوتی رہی ہے لیکن باقاعدگی کے ساتھ
जरा तफसील के साथ किसी एक मकाम पे रोशनी नहीं डाली गई। वैसे तो मुझे ये भी याद है कि पूरा शैतान का एक पूरा इंटरव्यू भी मैंने बाज मकामात पे बयान किया है कि जिसमें वो सारी बातें आ गईं कि जिनकी मदद से शैतान मोमिन को बहकाया करता है। लेकिन वो बहुत इजमाल था, यहाँ पे थोड़ी सी तफसील बयान करना। और इस तफसील को जिस वक्त मैं शुरू कर रहा तो सबसे पहले दो छोटी छोटी बातें हैं कि जिनकी वजाहत जरूरी है। पहली चीज ये कि इस्लाम और कुरान और शरीयत, इनको आप इब्तिदा से इंतहा तक देख डालिए, आपको ये नजर आएगा कि वाहिद मजहब है इस्लाम, जो हर मकाम पर मोहब्बत का, उखुवत का, भाईचारे का दर्श देता नजर आ रहा है। बल्कि खुदा का एहसान कुरान करीम में बताया जा रहा कि तुम आग के किनारे थे और आपस में इख्तलाफात थे, परवरदिगार आलम ने तुम में इत्तेहाद पैदा करके तुम्हें उससे बचाया। और दूसरी जानिब शैतान की सिफत ये बताई जा रही है कि युका बैनकुम अदावा, कि वो ये चाहता है कि तुम्हें टुकड़े टुकड़े कर दे, तुम्हारे दरमियान दुश्मनियां पैदा कर दे, तुम्हें अलग अलग कर दे। तो कुरान को देखिए तो कुरान, शरीयत को देखिए तो वो, और अगर आप अहकाम इस्लामी को देखें तो वो हर मकाम पर इत्तेहाद का दर्श देते हैं, मोहब्बत का दर्श देते हैं, मोमिन को एक दूसरे से करीब किया कर रहे। लेकिन कुरान में एक ऐसी मंजिल आती है जहां कुरान पुकार पुकार के ये कहता है कि अगर तुम्हें मोमिन बनना है तो तुम्हें किसी से दुश्मनी रखना पड़ेगी, तुम्हें किसी की नफरत अपने दिल में पैदा करना होगी, तुम्हें किसी से अदावत अपने दिल में, किसी की अदावत अपने दिल में रखना पड़ेगी। ये वो कुरान कह रहा जो हर मकाम पे मोहब्बत की बात कर रहा, जो हर मकाम पे आपस के इख्तलाफात को नजरअंदाज करने की बात कर रहा। मगर एक मंजिल ऐसी आती कि वही कुरान मोहब्बत का दर्श देने वाला आज नफरत की बात सिखा रहा, वही कुरान इख्तलाफात को खत्म करने वाला आज इख्तलाफ की बात कर रहा। तो वो कौन सा अहम तरीन मकाम है, वो कितना अहम तरीन मसला है कि जिसकी खातिर इस्लाम को अपना ये तरीका तब्दील करना पड़ा। बल्कि मैं ये कह दूं कि इस्लाम का जब तरीका ही ये है तो इसका मतलब ये कि जिससे दुश्मनी रखने की बात की जा रही है वो कोई ऐसी चीज है कि अगर हम उससे दुश्मनी रखें तब आपस में हमारी मोहब्बत और दोस्ती बरकरार रह सकती है। ये आपस की मोहब्बत की खातिर, ये इस्लाम को बाकी रखने की खातिर उससे हमें दुश्मनी रखना। और फिर ये भी कुरान ने वाजे कर दिया, एक उसूल बता दिया। फिका का मसला है, मैं इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा कि कुरान ने उसूल बता दिया कि अगर हम उससे दुश्मनी की बात कर रहे हैं तो किस तरीके से। ये नहीं कि बस हुक्म सुनाया जा रहा है, बल्कि उसकी वजह बताई जा रही कि उससे दुश्मनी का हुक्म क्यों दिया जा रहा है। अब वो किसका तस्किरा है, फत्तखिज़ूहु अदुवा, कुरान शैतान की बात कह रहा है, इन्ना शैतान लकुम अदुवुन फत्तखिज़ूहु अदुवा, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हारी ये जिम्मेदारी है कि इससे दुश्मनी को बरकरार रखो, इससे दुश्मनी को बाकी रखो, इससे तुम अपनी दुश्मनी खत्म ना करने पाओ, तुम भी इसे अपना दुश्मन करार दो। और किसी मकाम पे कुरान ने ये नहीं कहा कि अगर फला तुम्हारा दुश्मन है तो तुम भी उसके दुश्मन बन जाओ, अगर तुम्हारे रिश्तेदार ने तुमसे इख्तिलाफ किया तुम भी उससे इख्तिलाफ करो, अगर तुम्हारे दोस्त ने तुमसे दुश्मनी की तुम भी उससे दुश्मनी करो। बाकी मकामात पे तो अंदाज शरीयत ये है कि अगर कभी कोई तुमसे दुश्मनी करे भी तो तुम्हारी ये जिम्मेदारी है कि तुम उसकी दुश्मनी अपने दिल में पैदा ना होने दो, बल्कि उसके सामने पहले झुक जाओ। रिवायत में ये भी कि झुक जाने का भी एक सवाब व मर्तबा होता, मगर शैतान के बारे में कहा गया हरगिज नहीं, अगर वो तुम्हारा दुश्मन है तो तुम्हें भी उससे दुश्मनी रखना है और दुश्मनी को खत्म नहीं करना। अब आइए एक मर्तबा हमारा जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का माहौल है इसका जायजा लें। कोई खानदान आपको ऐसा नजर नहीं आएगा जहां आपस में इख्तलाफात ना हो, कोई महल्ला ऐसा नजर नहीं आएगा, यहां तक कि अगर ऐसा भी महल्ला हो कि जहां सारे के सारे आले मोहम्मद के मानने वाले मुहिब रहते हैं कि आपस में इख्तलाफात ना हो, कोई दफ्तर और इदारा ऐसा नजर नहीं आएगा कि जहां पे इस्लाम को मानने के बाद भी, बल्कि मोमिनों के माहौल में भी कि एक ही अकीदे को रखने वाले काम कर रहे हैं और आपस में कोई इख्तिलाफ ना हो। हर जगह आपको इख्तिलाफात नजर आएंगे, दुश्मनियां नजर आएंगी, खुसूसियत के साथ
خاندانوں میں یہ چیز زیادہ ہے اور اتنی زیادہ ہے کہ اسے دیکھ کے بعض اوقات انسان حیران ہو جاتا کہ پیغمبر اسلام تو یہ کہیں کہ میں جاہلیت کے طور طریقے کو مٹانے آیا ہوں اور آج بے عین ہی وہی جاہلیت ہمارے درمیان پائی جائے کہ اگر کبھی کسی کے باپ کا کسی سے اختلاف ہو گیا تو اب باپ کے انتقال کے بعد بیٹا جسے بعض اوقات یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ میرے باپ کا جو فلاں آدمی سے اختلاف تھا اس کی وجہ کیا تھی، اس کی بنیاد کیا تھی، لیکن کیونکہ باپ کا اختلاف ہے تو اب بیٹا اسی اختلاف کو برقرار رکھے گا، نسلوں کے اندر یہ جھگڑا ہوتا چلا جائے گا۔ اور اپنے آپ نے اکثر یہ دیکھا ہوگا کہ اگر کبھی کوئی شخص ہمت کر کے اس اختلاف کو ختم کرنا چاہے تو اس کے اپنے گھر میں جھگڑا ہو جاتا ہے، باپ اور ماں اس کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ جب ہمارا کوئی دشمن ہے، ہمارا کسی سے اختلاف ہے، تو چاہے تم یہ تمہیں پتا چلے یا نہ چلے کہ وجہ کیا، یہ دیکھے بغیر کہ حق پر کون ہے اور ناحق پر کون ہے، تمہیں ہمارا ہی ساتھ دینا ہے۔ چاہے آپس کے خاندانی تعلقات مٹ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں، یہ جو ہمارا طریقہ بن کے رہ گیا ہے۔ اب آئیے قرآن کو دیکھیں کہ قرآن صرف ایک مقام پہ کہہ رہا کہ اگر دشمنی رکھنا، اور یہ میں ضمناً بتا دوں کہ انسان کی فطرت میں یہ جذبہ کہ وہ کسی سے محبت کرتا ہے اور کسی سے دشمنی کرتا، اور اگر اس جذبے کو شریعت کے طریقے کے ساتھ نہ اپنایا گیا تو نتیجہ وہی ہوتا ہے کہ ہماری دشمنیاں مال کی وجہ سے ہوتی ہیں، ہماری دشمنیاں اپنی عزت کی وجہ سے ہوتی ہیں، ہماری دشمنیاں اپنے عقل اور غرور کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ کسی نے ہمیں مالی نقصان پہنچایا، ہمارا اس سے اختلاف، کسی نے کہیں پہ ہمیں بے عزت کر دیا، ہمارا اس سے اختلاف، کوئی ہم سے نچلے درجے کا آدمی ہم سے آگے نکلنے لگا اپنی صلاحیت کی بنا پر، ہمارا اس سے اختلاف۔ یہ جو دشمنی کا جذبہ، جب دل میں شریعت نہ ہو، خوف خدا نہ ہو، تو اس انداز سے دشمنی پیدا ہوتی ہے۔ اب اسلام بتا رہا ہے کہ بے شک تمہارے دل میں دشمنی کا جذبہ ہے، لیکن دیکھو کہ وہ کس انداز سے ہونا چاہیے۔ فتخذوہ عدوا، شیطان کو تم اپنا دشمن بناؤ۔ بنانا ہے اگر کسی کو دشمن تو شیطان کو بناؤ۔ آخر شیطان نے ہمارا کیا بگاڑا؟ شیطان نے کہاں پہ ہمیں بے عزت کیا؟ شیطان نے کس کے سامنے ہم کو ذلیل کیا؟ شیطان نے کون سا ہمارا مال کھا لیا؟ شیطان نے کون سی ہماری شہرت کو نقصان پہنچایا؟ شیطان کس مقام پر ہمیں نیچے دکھا رہا ہے؟ کوئی ایسا سبب نہیں ہے کہ جس سے شیطان سے دشمنی کرنا صحیح ہو سکے۔ عقل کے اعتبار سے شیطان وہ تو ہمارا مال بڑھانے والا، ہمیں ایسے طریقے سکھاتا کہ اگر ہم اللہ کے طریقے پہ چلتے رہتے تو معاذ اللہ ہمیشہ ہمارے ہاتھ میں بھیک کا ٹھیکرا ہوتا۔ یہ شیطان ہے جو ہمیں طریقہ بتا رہا ہے کہ مالدار بنو، لکھپتی بنو، اور دیکھتے ہی دیکھتے کچھ نہیں ہے اور سب کچھ ہو جائے۔ شیطان وہ ہمیں کہاں پہ عزت کر رہا ہے؟ وہ تو ہمیں عزت عطا کر رہا ہے۔ داڑھی منوا کے جاتے ہیں تو ہمارا احترام ہوتا ہے، عورت بے پردہ گھر سے نکلتی ہے تو سمجھا جاتا ہے کہ کسی شریف اور معزز اور پڑھے لکھے گھرانے کی عورت ہوگی۔ تو شیطان نہ ہمیں ذلیل کر رہا ہے اس ماحول میں، نہ ہمارے مال کو نقصان پہنچا رہا ہے، نہ ہی ہماری شہرت کو ختم کر رہا ہے۔ اور قرآن کہہ رہا ہے کہ اس سے دشمنی کرو کہ جو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا، وہ والا نقصان جس کی بنیاد پر آج کل آپس میں نفرت اور دشمنی پیدا ہوتی ہے۔ اور دوسری جانب جو لوگ ہمیں مالی نقصان پہنچائیں، عزت کا نقصان پہنچائیں، خاندانی طور پہ نقصان پہنچائیں، ان کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے کہ ان سے محبت پیدا کرو۔ تو آخر یہ فرق کیا ہے؟ قرآن کے نزدیک کیا معیار ہے؟ قرآن کس چیز کو اسٹینڈرڈ بنا رہا ہے؟ تو جب شیطان کی بات آ گئی تو پتا چل گیا کہ شیطان سے ہمیں دشمنی کیوں رکھنا ہے، کیونکہ وہ تمہارا دشمن ہے۔ اور شیطان نے کون سی دشمنی کی ہے؟ جیسا کہ میں نے کہا، مال و دولت کی دشمنی نہیں، وہ قرآن وہ پکار کے کہہ چکا تھا قرآن میں، لَأَغْوَيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ۔ یہ ہے دشمنی شیطان کی۔ اس نے پکار کے کہا، پروردگارا یہ جتنے تیرے بندے میں سب کے ایمان کو ختم کروں گا، میں سب کو اغوا کر کے لے جاؤں گا، میں سب کو سیدھے راستے سے ہٹاؤں گا، میں سب کو گمراہ کرنا چاہوں گا۔ اب شیطان کا یہ اعلان ہے جسے قرآن نے کہا کہ یہ اعلان کر کے شیطان تمہارا دشمن بن گیا۔ تو پہلا اصول اسلام نے یہ دیا کہ دشمنی کس سے رکھی جائے گی؟ کہ جو تمہارے ایمان کو نقصان پہنچانے والا ہو، جو تمہارے دین کو نقصان پہنچانے والا ہو، جو تمہارے اس محبت اہل بیت کے اور محبت شریعت کے جذبے کو نقصان پہنچانے والا ہو، مال کو نقصان پہنچائے اسے معاف کر دو، تمہاری عزت کو ختم کرے اسے معاف کر دو، تمہیں
हैं, किसी और एतबार का नुकसान पहुंचाए उसे माफ कर दो, लेकिन जो तुम्हारे दीन का दुश्मन हो जाए, जो तुम्हारे ईमान का दुश्मन हो जाए, जो तुम्हारी जन्नत का दुश्मन हो जाए, उसे माफ नहीं करना है। फत्तखिज़ूहु अदुवा, उसे दुश्मन करार दो। उसूल फिका पढ़ने वाले जानते हैं कि जब इल्लत खुद बता दी जाए हुक्म में, तो अब ये हुक्म हर जगह अप्लाई होगा, हर जगह ये हुक्म इस्तेमाल किया जाएगा। तो बता दिया, शैतान चूंकि तुम्हें बहका रहा है इसलिए उससे दुश्मनी रखो। गोया दूसरे अल्फाज में, अब जो जो तुम्हें बहकाने वाला नजर आए, चाहे वो तुम्हारा सगा भाई क्यों ना हो, इस मामले में उससे दुश्मनी रखना है। और जो इस मसले में तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा रहा, कितना ही गैर व अजनबी क्यों ना हो, ईमान के रिश्ते से तुम्हारा भाई, और तुम्हें उससे मोहब्बत करना है, तुम्हें उसके हक को अदा करना है। यह पहला उसूल है जो कुरान ने हमको बताया, यह पहला उसूल है जो इस्लाम ने हमको बताया कि अब तुम्हारी मोहब्बत और नफरत का दारो मदार सिर्फ तुम्हारा ईमान होना चाहिए, सिर्फ तुम्हारा दीन होना चाहिए। और इसी एतबार से जब आप इस उसूल को फैलाएंगे तो आपको नजर आएगा कि कितने ही ऐसे लोग हैं कि हम ये समझते हैं कि वो हमसे बड़ी मोहब्बत कर रहे हैं, वो हमारी बड़ी खिदमत कर रहे हैं, लेकिन कुरान की निगाह में क्योंकि वो हमारे दीन को नुकसान पहुंचाने वाले हैं, इसलिए वो हमारे सबसे बड़े दुश्मन हैं। हाँ, मैं ये बात वाजे कर दूं, क्योंकि अभी कुछ मिसालें आ रही हैं, गलतफहमी और ना बढ़ जाए, कि दुश्मनी का मकसद यहां वो दुनियावी दुश्मनी नहीं है। यहां दुश्मनी का मकसद ये नहीं कि जिसके दुश्मन बन गए अब उससे गालम गलौज करो, उसका गरेबान पकड़ो, सरेआम उससे बेइज्जत करो। दुश्मनी का मकसद ये है कि हमेशा उससे खबरदार रहो, हमेशा उससे डरते रहो, और हमेशा उसके हर हर कदम को, दुश्मन अगर आपको पानी भी ला के पिलाएगा और आप एहतियात कर रहे हैं तो पहले देख लेंगे कि ये नुकसान दे तो नहीं है कहीं, ये दुश्मनी का मकसद है। तो अब जिस वक्त तुम्हारे तीनों ईमान का कोई दुश्मन तुम्हें नजर आ जाए, बाप है तुम्हें, मैं फिर ये एहतियात करते हुए ये बात कह दूं कि मेरा मकसद उस इख्तलाफ से कीना नहीं है, अदावत नहीं, दुश्मनी का मकसद हमें मोहतात रहना है, बाप है, हमारी दुनियावी जिंदगी के ऐशो आराम के लिए हमें बे इंतहा सहूलतें दे रहा, मगर रिस्क हराम लाके हमें खिला रहा। अब हम देख रहे हैं कि ये अपना, इसने जितना भी इसकी दौलत है, जितना भी इसके पास आता था, ये सब हमारे लिए वक्फ कर दिया। एक ही तो मेरा बेटा, यही तो मेरी औलाद, इसके ऊपर मैं सब कुछ लुटा दूंगा। जाहिरी एतबार से दुनिया में कोई भी शख्स हो कहे कि कितना ज्यादा बाप इसका ख्याल कर रहा है। कुरान की निगाह में बाप अपनी औलाद के साथ दुश्मनी कर रहा है, और औलाद को जब पता कि ये रिश्ते हराम मुझे खिलाया जा रहा है, फत्तखिज़ूहु अदुवा, अब इस बाप से भी इंसान को इन मानों में होशियार रहना है कि जो कुछ उसकी जानिब से मिल रहा है, पहले ये एहतियात करना है कि दुश्मन की जानिब से आने वाला तोहफा कहीं उसके अंदर जहर ना मिला हुआ हो। बाप की जानिब से भी जो चीज आ रही है एहतियात करना है। शौहर और बीवी का रिश्ता, या इसी मिसाल को उलट दें, बूढ़ा बाप से जवान बेटा, बड़ी इताअत कर रहा है वालिदैन की, बड़ी खिदमत कर रहा है वालिदैन की, घर में कुछ लाता है, अपनी औलाद को बाद में देता है, अपनी बीवी को बाद में देता है, पहले मां बाप के पास लेके जाता है। लेकिन अगर ये देखे मां बाप हराम तरीके से ला रहा है, गलत तरीके से ला रहा है, फत्तखिज़ूहु अदुवा, जो खिदमत कर रहा है ये खिदमत वो है जो दीन और ईमान को नुकसान पहुंचाने वाली है। एक एक कदम को इसके एक एक कदम को देखो और पहले एहतियात कर लो, ऐसा ना हो कि तुम उसके खुलूस और मोहब्बत को देख के धोखा खा जाओ। बात अगर मैं वाजे करूं, मिसालें दूं, तो बहुत ज्यादा फैलती जाएगी, मगर पहले इस एक बात को ज़हन नशीन करें, फिर एक दूसरी बात है, और ये दो बातें ऐसी हैं जो आइंदा के दर्स में बार बार दोहराई जाएंगी। तो पहला उसूल कुरान ने ये बताया कि करीब से करीबी रिश्तेदार हो, बेहतर से बेहतर दोस्त हो, मोहब्बत करने वाला साथी हो, लेकिन अगर वो तुम्हारे दीन को किसी एतबार से नुकसान पहुंचा रहा है, इसको मजाक में ना लेना, अगर कभी तुम उसके पास गए और उसने तुम्हें छेड़ने की खातिर सही मसलन गाने का कैसेट लगा दिया, तो ये मत समझना कि फकत ये एक मजाक है, समझ जाना कि ये तुम्हारा दुश्मन है, और अब उसके एक एक कदम को तुम्हें एहतियात के साथ देखना है। यह पहला उसूल कुरान ने बताया। और दूसरा उसूल वो है कि जिस पर
इस वक्फे से पहले जो आखिरी दर्श था उसमें हमारी गुफ्तगू हो गई थी, लेकिन वक्फा आ जाने की वजह से उस चीज की तकरार जरूरी, और मौजूदा हालात और माहौल में तो वो जो हुक्म इस्लामी है इसे बार बार हमें दोहराना है, इसलिए कि जब शैतान मोमिन को बहकाने में हर तरफ से नाकाम हो जाता है तो आखिरी हरबा उसके पास यही है, आखिरी हथियार उसके पास यही है। शेख मुर्तजा अंसारी का जमाना है और किसी मोमिन ने ख्वाब में शैतान को देखा, बड़ा परेशान नजर आ रहा है शैतान, बेइंतहा परेशान है, और ये देखा कि शैतान की गर्दन में बहुत सारे जाल लटक रहे हैं, जिस तरह इंसान परिंदों को पकड़ने के लिए जाल लहराता है, जिस तरह इंसान समंदर की मछलियों को पकड़ने के लिए जाल पानी में डालता है, जिस तरह इंसान बास जानवरों के शिकार के लिए जाल जमीन पे बिछाता है, उसी तरीके से ये मंजर देखा कि शैतान बड़ा परेशान है, बेइंतहा परेशान है, और उसकी गर्दन पे बहुत सारे जाल पड़े हुए हैं मगर सारे जाल टूटे हुए हैं। ये शेख मुर्तजा अंसारी ये कौन से आलिम दीन हैं? ये हमारे फिका के और उसूल फिका के वो मुमताज तरीन आलिम दीन हैं कि इनके जमाने के बाद से लेकर आज तक छोटे से छोटा आलिम हो या बड़े से बड़ा आलिम, एक आम आलिम हो या आयतुल्लाह खुई और आयतुल्लाह खुमैनी जैसा आलिम, सब बिलवास्ता तौर पे इनके शागिर्द हैं, और आज तक हौजा इल्मिया हमारा चाहे नजफ में हो या कुम में उसकी असास उसकी बुनियाद इन्हीं शेख मुर्तजा अंसारी की किताबों पर है। ये वही शेख मुर्तजा अंसारी हैं कि जिनके पास जमाने का इमाम आकर अंता मुश्तहिदुन हक्का कहकर कि यकीनन तू एक मुश्तहिद है, इनको सनद इश्तिहाद दे के गए। ये वही आलिम दीन हैं कि जिनकी तकलीद इमाम ने अपने मानने वालों से करवाई। बड़ी तफसील है इनकी, उन वाकयात को बयान करना मेरा मकसद नहीं है, इसलिए कि दर्द का उनवान ये नहीं, लेकिन शेख की अजमत को और शेख की मंजिलत को बयान करने के लिए इतना तस्किरा करना जरूरी था। और मुख्तसरन मैं ये बात कह दूं कि हमारा हौजा इल्मिया जो है, जो हमारी इस्लामी यूनिवर्सिटी है, हमारा वो इदारा कि जो इतना ताकतवर है कि दुनिया की बड़ी से बड़ी जालिम हुकूमत भी उससे डरती और खौफजदा होती है, हमारा ये हौजा इल्मिया जिसके पास इतनी ताकत है कि ये शाह ईरान जैसे जालिम और जाबिर हुक्मरान को पलक झपकने में तख्त से उतार कर ऐसे मकाम पे भेज सकती है कि उसे दफन होने की जगह ना मिले, ये हमारा हौजा इल्मिया जो इतना ताकतवर इदारा है कि सारी दुनिया की कोशिशों के बावजूद, आज नहीं जब अंग्रेजों का तसल्लुत था तो उस वक्त उन्होंने पूरी कोशिश की और उनसे पहले जो अकवाम गुजरी उनकी पूरी कोशिश कि किसी तरीके से इस इदारे को खत्म कर दिया जाए, हौजा इल्मिया का नामो निशान मिटा दिया जाए। ये हमारा हौजा इल्मिया कि जहां पे इंसान गए बगैर इश्तिहाद के मकाम पे पहुंच ही नहीं सकता, ये हौजा इल्मिया कई मरहलों से गुजरा है, और बस आप इससे अंदाजा कर लें कि आजकल जो हौजा इल्मिया का मरहला चल रहा, ये कहा जाता है शेख अंसारी का पीरियड, शेख अंसारी का मरहला, शेख मुर्तजा अंसारी इतनी अजीम शख्सियत कि अब हमारा हौजा इल्मिया जिस जमाने से गुजर रहा है, ये पूरा जमाना उन्हीं के नाम से मानवन किया गया कि ये शेख अंसारी का जमाना है कि जिसमें इस वक्त हौजा इल्मिया ये सारा काम कर रहा है। ये अजीम शख्सियत अपने दौर की शैतान को देखा किसी देखने वाले ने कि बड़ा परेशान है और उसके गर्दन और कमर पर बे इंतहा जाल लटके हुए हैं मगर सारे जाल टूटे हुए हैं, सारे जाल टूटे हुए हैं, फकत एक जाल सही और सलामत है। सवाल किया कि ऐ शैतान तू और परेशान, ये चीज समझ में नहीं आती है, आखिर तुझे क्या परेशानी हो गई? जवाब देता है शेख अंसारी की शख्सियत ने मुझे परेशान करके रख दिया है, मेरी हर मुमकिन कोशिश है कि किसी तरीके से इन्हें सीधे रास्ते से हटाऊं, और इसीलिए ये जितने जाल हैं मैं सब लेके गया, मगर शेख अंसारी भी अजीब शख्सियत हैं कि जब भी किसी भी अंदाज से मैंने उन पर हमला किया उन्होंने मेरे हमले का मुकाबला किया, उन्होंने इसका जवाब दिया, जो जो जाल मैंने उन पर डाला उनको बहकाने के लिए वो सारे जाल। पर हमला किया उन्होंने मेरे हमले का मुकाबला किया, उन्होंने इसका जवाब दिया, जो जो जाल मैंने उन पे डाला उनको बहकाने के लिए वो सारे जाल उन्होंने तोड़ दिए,
बस ये आखिरी जाल मेरे पास बचा है, अगर इसमें उलझ गए तो ठीक है, वरना फिर मैं उनको नहीं बहका सकता। इल्ला इबादुकल मुखलिसून, और कुरान में शैतान का नाकामी का ऐलान मौजूद है कि हाँ जो तेरे मुखलिस बंदे हैं उनको मैं नहीं बहका सकता। तो वो कह रहा है बस ये मेरा आखिरी जाल है, और ये वो जाल है कि जो जब मैं जिस शख्सियत के सामने मैं हर एतबार से नाकाम हो जाता हूं, वहां आखिर में मैं इस जाल को डालता हूं, और ये वो मंजिल है कि हर तरीके से शराब के जरिए, दौलत के जरिए, जिना के जरिए, दुनियावी लज्जतों के जरिए, झूठ के जरिए, गीबत के जरिए, हर तरीके से शैतान बहकाता है, और खुद मोमिन को भी 8-10 तरीकों से बहकाता है, मगर जो मोमिन हर मर्तबा मुझसे बच जाए, ये आखिरी जाल ऐसा है कि इससे बचने वाले मुझे बहुत कम नजर आए हैं, बस ये आखिरी जाल है। और फिर ये देखने वाला कहता है कि मैंने देखा कि थोड़ी देर के बाद शैतान वापस आ रहा है, और ये ऐलान करता हुआ आ रहा है कि हाय शेख अंसारी, जिसने मेरा ये जाल भी तोड़ दिया, जिसमें नबी और इमाम के अलावा तो तकरीबन हर आदमी फंस जाता है। मैंने सवाल किया कि ये तेरे पास जो आखिरी जाल है, जिसके लिए तू खुद कह रहा है कि नबी और इमाम के अलावा और कोई इससे नहीं बच सकता, ये है कौन सा जाल? तो कहा कि जो मोमिन किसी भी तरीके से मेरे बहकाए में नहीं आता, उसके लिए ये जाल है, और इसका नाम क्या है? इखलास का खत्म कर देना, खुलूस का खत्म कर देना। ये शैतान का आखिरी हथियार है, ये शैतान का आखिरी हरबा है। जिस मोमिन के सामने शैतान अपने आप को मजबूर महसूस करने लगे, वहां पे शैतान ये जाल डालता है। यानी मोमिन के आमाल में से, मोमिन के अफाल में से, मोमिन की मेहनतों में से, मोमिन जो शरीयत के लिए काम कर रहा है उसमें से खुलूस को निकाल देता है। और यही वो मंजिल है कि जहां पे मोमिन मेहनतें बेशुमार करता है और उसे मिलता कुछ नहीं है। आपको याद होगा कि जो आखिरी दर्स हुआ था आपसे पहले, उसमें यही गुफ्तगू हुई थी कि ये सबसे मुश्किल मरहला है मोमिन के लिए कि जो काम वो कर रहा है दीन की खातिर, चाहे वो नमाज हो, चाहे वो रोजा हो, चाहे वो वाजिबात की पाबंदी हो, चाहे वो हराम से अपने आप को बचाना हो, या तबलीग दीन का मरहला हो, दर्स का सिलसिला है, दर्स करने का, दर्स में शिरकत करने का, दर्स देने का, चाहे मैदान जिहाद में निकलकर मुकाबला करना हो दुश्मनों से, हर मकाम पर इखलास, खुलूस, यानी काम इंसान सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए करे, ये है सबसे मुश्किल मरहला। अगर किसी मोमिन के आमाल में से ये निकल जाए तो इसके बाद उसकी इबादतें जाय हो जाती हैं इस अंदाज से, जिस अंदाज से रसूल खुदा की वो मशहूर हदीस है जिसे मैंने कई मरतबा पढ़ा है कि मैदान कयामत में हिसाब किताब के मरहले में रसूल ने उन तीन हस्तियों का तस्किरा किया कि जिनके बारे में रिवायत में यह आया कि इस्लाम पर एहसान है इन तीन का, इस्लाम इन तीन के एहसान को मानता है, अगर ये तीन सही तरीके से काम करें, उन तीन का तस्किरा रसूल कर रहे हैं। वो कौन है? पैगंबर कह रहे, शहीद, राह खुदा में जान देने वाला, अपने खून का एक एक कतरा परवरदिगार आलम की खुशी के लिए निछावर करने वाला, मैदान कयामत में उसको लाया गया। शहीद का मकाम, शहीद का मर्तबा इंतहाई बुलंद मकामो मर्तबा है। मासूम हस्तियों के बाद उलमा और उनके बाद शहदा ये तीसरे नंबर पर आते हैं, जिनको इतनी फजीलत हासिल है कि रिवायत यही तो है कि खून का पहला कतरा जमीन पे गिरता है और हुकूक-उन-नास के अलावा इनके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं, बल्कि हुकूक-उन-नास के बारे में रिवायत है कि परवरदिगार उनको राजी करेगा जिनको इन शहीदों ने कतरा नुकसान, और हुकूक-उन-नास के अजाब से भी इनको बचाएगा। ये शहीद जिनके बारे में रिवायत है कि ये जहर होंगे गुनाहगार को चाहे शफात करके अपने साथ ले जाएं। मैदान कयामत में शहीद आया, उसे मालूम है कि मेरा मकाम और मर्तबा कितना बुलंद है, मगर हिसाब और किताब का जब मरहला आया तो परवरदिगार ने एक मर्तबा हुक्म दिया फरिश्तों को कि ले जाओ और इसे दोजख में डाल दो। घबरा के कहता है, खुदा बंदा, मैंने शहादत के मर्तबे को हासिल किया जो खुद तेरी निगाह में बुलंद तरीन मर्तबों में से एक है, और फिर मुझे जहन्नम। कहा कि ठीक है, तुमने काम तो बहुत बड़ा किया लेकिन मेरे लिए नहीं किया, तुमने इसलिए शहादत के मर्तबे को हासिल किया कि दुनिया तुम्हारी तारीफ करे, मैदान में इसलिए गए थे, लोग कहते कैसा इसके पास जज्बा है, कैसा ये दीन के लिए काम कर रहा है, तुम्हारे दिल में ख्याल था कि लोग ये कहें, लोगों से ये कहलवाने के लिए, अपनी शोहरत के लिए, अपनी इज्जत के लिए मैदान में गए, फकीला, और लोग तुम्हारे पीछे ये बात कह चुके, तुम्हारे शहीद होने के बाद तो
दुनिया तुम्हारी तारीफ कर रही, तुम्हें मिल गया रिवार्ड, तुम्हें मिल गया बदला, मुझसे क्या लेने आए। और रिवायत यह है कि जब आलिम को जब इसके बाद एक साहिब दौलत को लाया जाएगा जो सखी होगा, दौलत खुदा में खर्च की जाए तो ये इतना बेहतर मकाम मोमिन को दिलवाती है। इस्लाम में खुद दौलत कोई बुरी चीज नहीं, इतना बुलंद मकाम दिलवाती कि रिवायत के अंदर यह है कि हातम ताई की तारीफ कर रहे हैं रसूल खुदा, फकत ये कहते हुए कि मुसलमान ना था, मुशरिक था, मगर अजाब जहन्नम से बच गया। और रसूल ने उसका एहतराम किया, इतना एहतराम कि जब उसकी बेटी गिरफ्तार होकर पैगंबर के पास आती है सन 9 हिजरी में, तो रसूल खुदा ने खड़े होकर इस्तकबाल किया, चादर बिछा के उसकी बेटी को उस पर बिठाया। और ये एहतराम किस लिए? फकत तेरे बाप की वजह से, तेरा बाप सखी था और सखावत अंबिया की सिफत है, इसलिए तेरे बाप का मकाम बहुत बुलंद है। मगर एक मोमिन सखी मैदान कयामत में आया, ये काफिर सखी का एहतराम, उधर मोमिन सखी मैदान कयामत में आया और इत्मीनान की हालत में आया कि जन्नत मेरी। हुक्म हुआ कि इसे भी जहन्नम में डाल दो। घबरा के कहा, परवरदिगारा, मैंने अपनी दौलत को तेरे रास्ते में खर्च किया, मैंने तेरी खुशी का ख्याल रखा और तेरी जानिब से ये हुक्म आ रहा है। कहा कि हाँ, दौलत तूने खर्च की है गरीबों पर, यतीमों पर, बेवाओं पर, माजूरों पर, लेकिन इसलिए कि लोग तेरी दौलतमंदी, तेरी सखावत की तारीफ करें, तेरी फयाजी की तारीफ करें, हर आदमी कहे कि कितना सफी है, किस तरह से ये गरीबों का ख्याल करता है, अपनी तारीफ के लिए तूने सब कुछ किया है और लोग तेरी तारीफ कर रहे हैं, रिवार्ड मिल गया, मुझसे लेने क्या आया है। और हत्ता ये कि एक आलिम से भी यही कह दिया, पैगंबर की हदीस है कि जब तीसरे मकाम पे आलिम आया, वो आलिम कि दिमागुल उलमा अफजल, मिदादुल उलमा अफजल मिन दिमागिश शुहदा, के आलिम के कलम की स्याही शहीद के खून से ज्यादा फजीलत रखती है। वो आलिम के नौमुल आलिम अफजल मिन इबादतिल जाहिल, आलिम के बिस्तर पे सो जाना जाहिल के मसल्ले पे खड़े होकर इबादत करने से ज्यादा बेहतर है। लेकिन जब ये आलिम मैदान कयामत में आया, वो आलिम कि जिस आलिम का मकाम इतना है कि हदीस पैगंबर इस्लाम की से भी समाप्त फरमा लें कि मैदान कयामत के अंदर एक मोमिन को लाया गया जो इबादत गुजार था, लेकिन जब उसके अमाल को देखा गया तो पता चला कि उसकी नेकियां और बुराइयां बराबर हैं। और अब मसला यह पेश आ गया कि इसको जन्नत में जगह नहीं मिल सकती जब तक कि नेकी ज्यादा न हो। बराबर तराजू में रखा गया तो दोनों अमाल, तराजू के दोनों पल्ले बिल्कुल बराबर, आमाल के दोनों हिस्से बिल्कुल बराबर, और जन्नत में जाने की शर्त यह है, वह अम्मा मन सकुलत मवाजीनहु फहुआ फी ईशति राजिया, कि नेकियों का पल्ला जरा सा झुक जाए, अब उसको झुकाना है, उसकी एक नेकी ढूंढी जा रही है, परवरदिगार आलम की रहमत बहाने भी तलाश करती है, नेकी ढूंढी जा रही है, नेकियों का टटोला गया, नेकी तो कोई थी ही नहीं, तो आखिर में कौन सी नेकी उसको मिली? फकत इतनी नेकी कि एक आलिम दर्द दे रहा था और ये उस मकाम से गुजरा जहां वो आलिम दर्द दे रहा है, तो इससे दर्द शिरकत नहीं थी, आलिम के एहतराम में एक लम्हे के लिए दरवाजे पे खड़ा हो गया और जिस अंदाज से उस मकाम से पहले और बाद तेजी से जा रहा था, तेजी से नहीं गया, आहिस्ता आहिस्ता कदमों से गया, उस दर्द का एहतराम करते हुए, फकत एक आलिम के दर्द का इतना एहतराम किया, परवरदिगार ने कहा ये नेकी इसके नामे आमाल में मजीद डाल दो, और जो नेकी गई तो अब जन्नती बन गया। लेकिन वो आलिम के जिसके इतने से एहतराम पर के उसके दर्द को देखकर तेजी से जाने वाला मोमिन जरा आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा, खुद उस आलिम को मैदान कयामत में लाया गया और हुक्म हुआ डाल दो इसे जहन्नम में। ये माजल्ला हर आलिम की बात नहीं, एक मखसूस आलिम का तस्किरा, डाल दो इसे जहन्नम में। घबरा के आलिम ने इहतिजाज किया, परवरदिगारा किस लिए? मैंने तेरे दीन की खिदमत की, किताबें लिखी, तहरीकें चलाई, दर्स दिए, नमाजें पढ़ाई, मसाइल बताए, जाहिलों को रुश्द हिदायत की, और फिर मुझे जहन्नम में? कहा वो सब कुछ सही है, मगर ये तूने मेरे लिए नहीं किया था, ये तूने अपनी शोहरत के लिए किया था। लोग कहें कैसा आलिम है, लोग कहें कि कितना बहादुर आलिम है, लोग कहें कि इसके पास कितना इल्म है, लोग कहें कि इसके पास कितना जज्बा है, और जहां मेरे अलावा किसी का तसव्वुर आया वो सारे आमाल बेकार। तो शहीद हो आलिम और सखी कि जिनका इतना एहतराम इस्लाम में है कि आपने सुना रसूल उस सखी की बेटी के एहतराम में खड़े हो गए, अगर कि वो भी काफिर है, उसका बाप भी काफिर, लेकिन
जब उनके लिए नेकी फकत अपनी शोहरत के लिए थी, फकत अपने लिए थी, फकत किस लिए थी कि लोग उनकी तारीफ करें, तो सबको ठुकरा दिया गया। परवरदिगार को ऐसी इबादत नहीं चाहिए, परवरदिगार को ऐसे आमाल नहीं चाहिए। तो इस्लाम के निगाह में कितनी अहमियत करार पाती है इस बात की कि मोमिन जो अमल भी करे ये जरूर देख ले कि खुदा इससे राजी है या राजी नहीं है। और बाज़ औक़ात तो मसला बड़ा मुश्किल हो जाता। मैं वाज़े तौर पे एक मिसाल दे दूं कि बाज़ औक़ात मसला बड़ा मुश्किल हो जाता। मसलन मिसाल कि अगर एक ऐसा मौका कि परवरदिगार आलम की यह ख्वाहिश है कि इस वक्त मोमिन मैदान में ना निकले और घर में बैठ जाए, और सारा माहौल और माशरा उसे मजबूर कर रहा, हर कौम में साहिब ईमान की कौम हो उसमें भी कुछ ना कुछ जज्बाती लोग होते हैं कि जो जब जज्बात के अंदर आ जाते हैं तो ना उनको ये याद रहता है कि खुदा क्या कह रहा, ना ये ख्याल रहता है कि शरीयत क्या कह रही, जज्बात आ जाते हैं। हमारी कौम की तौहीन हो गई, हमारे इदारे की बेइज्जती हो गई, हमारे ऊपर जुल्म कर दिया गया, अब तो लड़के हमको मर जाना, ये देखे बगैर कि परवरदिगार आलम इस वक्त क्या चाहता। मैं अक्सर ये जुमला कहता हूं कि शहादत और हलाकत में बाल बराबर का फर्क है कि इंसान जरा सी बेहतियाती करे तो उसकी शहादत हलाकत में तब्दील हो जाती है। हर मंजिल पर यह देखना कि परवरदिगार की क्या ख्वाहिश है। तो यह बड़ा मुश्किल मसला होता, क्योंकि कभी ऐसा होता कि कौम ख्वाहिश कुछ होती है, परवरदिगार आलम की ख्वाहिश कुछ होती है। कभी ऐसा मसला होता कि अपने ही मानने वाले और जानने वाले बे इंतहा दबाव डालते हैं कि नहीं, इस वक्त हमारी इज्जत का, हमारे कौम के वकार का मसला है, आपको जाके मैदान में जान देना। उस वक्त सिर्फ खुदा को देखकर सारी बदनामी, सारी तौहीन, सारी बेइज्जती को बर्दाश्त कर देना, यही वो चीज है कि जो दूसरा अहम तरीन मसला बताया गया कि शैतान इस मौके पे पीछे लगा होता है। वो ये चाहता कि कोई भी मोमिन हो, चाहे वो एक मुज्तहिद आलम हो या एक आम मोमिन, इसमें जो इखलास है, अब तक जो इसने जिंदगी खुदा के लिए गुजारी, उसको किसी तरीके से खत्म किया जाए। क्योंकि कौम के कहने पे कुछ करना ये देखे बगैर कि खुदा क्या चाह रहा, कभी तो ये होता, बल्कि अक्सर ये होता कि जो खुदा चाहता है वही लोग भी जा रहे होते हैं जब दीन का मसला हो, मगर कभी खुदा की ख्वाहिश कुछ और होती है, अवाम की ख्वाहिश कुछ और होती है। उस वक्त अवाम के दबाव से मजबूर होकर कि भाई इनके सामने हमारी बेइज्जती ना हो जाए, इनकी निगाह में हमारा मकाम खत्म ना हो जाए, उस वक्त इस सब तौहीन को बर्दाश्त करके खुदा का ख्याल रखना, ये वो बंदा है कि शैतान ने ऐलान कर दिया, खुदा बंदा इसको मैं नहीं बहका सकता, और लोगों के बहकाने में आ जाना ये वो चीज है जिसको पैगंबर ने कहा कि ऐसे आलिम को भी जहन्नम में डाल दिया जाएगा। मैं बहुत ही मुख्तसर कर दूं कि ये अजीम इम्तिहान है जो हमारे दूसरे इमाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम को देना पड़ा। ये वो अजीम इम्तिहान है, ये इम्तिहान तीर और तलवार के इम्तिहान से कम नहीं है कि सारी कौम सिवाय उस मखसूस ग्रोह के जो आले मोहम्मद को दिल से मानने वाला था, तालीमात आले मोहम्मद को भी जानता था, जिसको ये मालूम था कि इमाम जो कहते हमें मानना है, चाहे फायदा हो या नुकसान, शोहरत हो या बेइज्जती, उनके अलावा अक्सर लोग खुद इमाम के साथ में इमाम के परचम तले जिहाद करने वाले ये देख रहे हैं कि इमाम हाकिम शाम को देखकर सुलहनामा तैयार करा रहे हैं। कहा ये हमारी तौहीन है, ये हमारी बेइज्जती है, एक जालिम सामने है मैदान में और हम उसका मुकाबला न करें, घर में बैठ जाएं और किस अंदाज से बैठे कि उससे सुलहनामे पे, उसके सुलहनामे पे दस्तखत किए गए। सुलहनामे पे दस्तखत का मतलब ये कि इमाम ने शर्तें रखी, उसने शर्तें मान ली, यानी इमाम में और जालिम में कांटेक्ट हुआ, बातचीत हुई, कासिद गए और आए। लोगों ने कहा ये तो बड़ी बेइज्जती है, ये तो बड़ी तौहीन की बात है, ये हमारी कौम का वकार खत्म हो रहा है, हम मर जाएंगे मगर इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। चुनाचे इमाम को छोड़ दिया कि हम ऐसे लीडर को नहीं मानते, हम ऐसे हादी को नहीं मानते जो हमारी कौम की नाक कटा दे। इसलिए कि जुमला यही है या मुज़िल्लल मोमिनीन माज़ल्ला, कि ऐ ईमान और साहिबे ईमान को जलील करने वाले, ऐ मोमिनों की इंसल्ट और तौहीन करने वाले, ये इमाम हसन से कहा जा रहा है। मगर इमाम हसन देख रहे हैं कि इन सब लोगों के जज्बात अपनी जगह, खुदा का हुक्म इस वक्त यह है कि खामोश रहना है, खुदा का हुक्म यह है कि इस वक्त इस सुलहनामे पे दस्तखत कर देना है, खुदा का हुक्म यह है कि इस वक्त इस जालिम की हुकूमत को बर्दाश्त कर लेना है, ताकि बाद में करबला के वाकई
के जरिए से इनकलाब लाया जा सके, यह अजीम इम्तिहान दिया जा रहा है। यही वो चीज है कि जिसे पैगंबर ने यह कहा कि तुम्हें इन दोनों को मानना है, हुमा इमामान, तुम्हें हसन हुसैन दोनों को मानना है, कामा और कादा, चाहे ये मैदान में निकल के जिहाद करें या घर में बैठ जाए, दोनों की सीरत पर अमल करना है। यानी जब हसन की सीरत पर अमल का मौका हो तो वहां चलना है, जब हुसैन की सीरत पर अमल का मौका हो तो वहां चलना है। और यह चीज जहन में रखिए कि कहीं किसी मकाम पर जोश और जज्बात हमें खुदा के अलावा किसी और मकसद के तहत किसी अमल पे मजबूर ना कर दें। जैसा कि मैंने अर्ज किया कि बाज़ औक़ात दर्स देने वाला मुजरिम हो जाता है अगर उसका ख्याल खुदा नहीं होता, वो अवाम को देखता है। बाज़ औक़ात दर्स में बैठने वाला अपने सवाब को खो देता है अगर वो खुदा की खातिर नहीं आया बल्कि किसी की जबरदस्ती से वहां पर पहुंचा हुआ है। तो यह ख्याल रखना कि खुदा किस वक्त क्या चाहता है, यह सबसे अहम काम है। तकरीर के इख्तिताम पे आयतुल्लाह खुमैनी का एक जुमला दोहरा दूं, इंशाअल्लाह आइंदा दर्स इन दो उसूलों को जहन में रखें तो तीन चार दर्स मुसलसल हैं वो वाज़ेह होते चले जाएंगे। बस आखिरी जुमला कि यही वो चीज है जिसे कायद अजीम ने भी अपनी किताब में नकल किया कि अगर कोई इंसान अपने नफ्स से मुकाबला करने में नाकाम हो जाए, यानी जो इखलास का जज्बा है, खुलूस का जज्बा है, वो उसके दिल में पैदा ना हो, अपनी ख्वाहिशात नफसानी को ना खत्म कर सके, जो उसका दिल चाह रहा, एक जुमला होता है ना कि मेरा दिल ये चाह रहा, खुदा क्या चाह रहा है वो नहीं देख रहे, मेरा दिल ये चाह रहा है, अगर कोई अपने दिल को मारने में कामयाब ना हो तो फिर दीन का वो जितना काम करेगा ये सब कार्य शैतान है। ये दीन के लिए काम नहीं कर रहा, ये शैतान के लिए काम कर रहा है। अगरचे बज़ाहिर उसका काम उसी मोमिन की तरह होगा जो अल्लाह की खातिर काम कर रहा है, दोनों शाना बशाना दोनों एक ही काम कर रहे हैं, मगर दिल की नीयत की तब्दीली से जो खुदा को देख के कर रहा है और जो अपने जोश और जज्बे अपने जज्बात की वजह से कर रहा है, आयतुल्लाह खुमैनी कहते हैं ये कार्य शैतानी कर रहा है, ये दीन की कोई मदद नहीं कर रहा, ये खुदा के किसी हुक्म की पाबंदी नहीं कर रहा। बात आपके लिए बिल्कुल वाज़े नहीं हुई होगी कि आखिर इसका हमसे और आपसे बराह रास्त क्या ताल्लुक, तो इंशाअल्लाह आने वाले दरसों में मैं मजीद इसकी वजाहत करूंगा। आज भी तकरीर एक ऐसे मकाम पर थी जब आधा घंटा हुआ था जो उसको रोकना मुमकिन न था, वरना बहुत सी बातों को आइंदा दर्श